दोस्तों आज की वीडियो में हम कूलर की पानी की मोटर को रिपेयर भी करके दिखाएंगे और उसे क्लीन भी करने वाले हैं, क्योंकि एक साल से हमारा कूलर पड़ा हुआ है तो इस पर बहुत धूल जम चुकी है और मोटर बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। तो आपको मोटर की हालत दिखा देते हैं, हम पानी की मोटर को देख लीजिए आप। इसकी हालत बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, तो इसे हम क्लीन भी करने वाले हैं और ये चल भी नहीं रही है, तो इसे हम रिपेयर भी करने वाले हैं। ठीक है, क्लीन के साथ साथ ये रिपेयर भी हो जाएगी और चल भी जाएगी। तो उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले घंटे को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट गाइस। चलिए ठीक है, इस मोटर को सबसे पहले हमें खोलनी होगा इसका तार। पहले हम इसकी नलची खोल देते हैं ताकि ये यहाँ से अलग हो जाती है। आपका कूलर भी एक साल से पड़ा हुआ घर पर, क्योंकि हम इसे सिर्फ गर्मी में यूज करते हैं, बाकी पड़ा हुआ होता है, इसे हम छूते भी नहीं है गाइस। इसकी वजह से बिल्कुल ख़राब हो जाता है ये कूलर। तो हमें इसका तार खोलना है। इससे पहले तार खोलने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल इसका देख लीजिए, इसकी जहाँ पर वायरिंग हो रही है वहाँ से हमें खोलना है। मेन दिक्कत आती है गाइस, हम खोल तो लेते हैं लेकिन लगाते समय हम भूल जाते हैं कि कहाँ से हमने इसका तार खोला था, इसके दोनों प्लस और माइनस वाले तार मोटर के। तो सबसे अच्छा तरीका आपको एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। जैसे मान लीजिए आप इस कूलर का लीजिए या आप आपका अलग कूलर है तो आप उसका एक फ़ोटो खींच लेना है, जिससे क्या होगा गाइस आपको पता रहेगा कि तार कहाँ से निकाला था हमने और कहाँ पर लगाना है। ठीक है गाइस, तो आप पूरी वीडियो को देखते रहिए। के ऊपर लगा हुआ ढक्कन बिल्कुल फिट लगा होता है गाइस। इसमें दो लॉक होते हैं, तो ये दोनों लॉक इतना फिट होते हैं कि हमसे खुल नहीं पाते। अगर मोटर ज़्यादा दिन की पड़ी हुई है तो नहीं खुलती है। तो आपको खोलने के लिए क्या करना होगा, किसी चीज़ से इसे ठोकना होगा ताकि ये लॉक निकल जाए, क्योंकि मोटर का ढक्कन बिल्कुल फिट होता है। हम ज़्यादा ज़बरदस्ती करते हैं इसके साथ तो ये टूट जाता है। ठीक है, तो टूटने के बाद भी आपको चिंता नहीं करना है, एक मार्जिन में फिर एक लाके इसे चिपका देना है, बाकी और कुछ दिक्कत नहीं है इसका। ठीक है गाइस, ऐसा नहीं है टूटने के बाद ये वर्क नहीं करेगी, बिल्कुल करेगी, आपको सिर्फ एक चिपका देनी है। ठीक है, तो ऐसा हो जाता है, टूट जाता है बहुत सी बार, लेकिन आप आराम से खोलोगे तो टूटेगा नहीं। ठीक है गाइस, और अगर आपको वीडियो में कुछ समझ में नहीं आता तो आप कमेंट कर दीजिए ताकि हम आपकी कमेंट का जवाब दे देंगे। हमारे चैनल पर जो भी कमेंट आती है हम सभी कमेंट के जवाब देते हैं गाइस।